हेलो गाइस, मैं हूं अनवर सिंह और सबका स्वागत है मेरे इस चैनल पे। मैं आज दिखाऊंगा अपना पोल्ट्री फार्म का बोर्डिंग खुल गया है कैसे। चलिए आज मैं दिखाता हूँ। ये हमारा इसका चौथा दिन है। बोर्डिंग सब खुल गया है। देखिए ये हमारा रहा है स्टाफ कैसे फिट दे रहा है। दिखाओ रे मुझे दिखाओ। कैसे फिट कर रहा है। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।